Good morning, students. Once again, yesterday we discussed about so many topics of very first chapter of our history, how, when, and where. So we discussed that the history, but I told you about the according to our textbook that history is synonyms of date, mostly because that time the history was that written that time it was date sensitive. Later it was event centric because date is then important when it is associated with the event. I told you everything, I explained everything. This date is important that we discuss. This date starts like the birth of the king, the crown of the king, the title of the king, and the battle which was fought by the king. These dates were important. But and the most important that the if we change our focus. If we change up the issue that they need to change. I told you that the there is a chronological system that British historians, they wrote about the government generals of their time. And on the other hand, according to the Indian standard, the Indian historians, they wrote about the Indian history, Indian leaders. So what happened in their country and what happened in our country, it is totally different because the issues were different, the dates of events were different. So in this way, we can say that the dates are important, particular dates are important for those people and particular dates for us. So now, these dates are more important than these are associated with events. We discussed everything. Then we discussed about the periodization. And you know that I told you that Scottish economist, he periodized Indian communities among the three communities, Hindus and Christians, and widely it was that time widely it was accepted later because he thought that the Indians are very similar people, they are uncivilized, and this is the duty of the European countries to civilize the Indian and other Asian countries. According to him, that he periodized the Indian Muslim three communities, but according to that there is a debate and argument was there because according to the diversity of India, there were number of people who resided in India and those people, they were totally ignored according to the JNN. So Indian history was according to us, according to the Indian historian, they divided Indian history according to this paradigm Indian history in three periods like the ancient, medieval and modern period. So we are going to read about the modern period. We all these things we discussed, and one more thing, that the colonization colony. What is the colony? So the these Britishers, when they reached India, they started to subjugate our Nawabs and kings. Later, initially they came to India for trade. Later, they started to rule over our economic, political, and social conditions. And they all over the country, all over the nation territories, they encroached all the territories and started to rule over them. In this way, they made our country colonized because at that time, what were the rules were there, how the country will be governed, the administration system was totally, it was in the hand of Britishers. So this was known as a colonization because at that time, the role of the Indian, that was not very important. All the decisions, all the whatever the decision according to the social, economic, political perspective, it was taken by the Britishers. So we all discuss about that. Now there is question, today's topic we will discuss about the all these topics. First of all, some came in our mind, think about what happened to 50 years ago. Today we are capable to read our ancient history also. Ki hum ancient history kaise padhte hain? Aaj hum ancient history ko bhi padh pa rahe hain. Why? How? So kya hum us waqt ke jo hum ancient history ke bare mein jante hain aaj, क्या हम मेडिकल हिस्ट्री के बारे में जानते हैं या मॉडर्न पीरियड के बारे में जानते हैं? उसका रीजन यह है कि ऐसे क्या सोर्सेज हैं? देखो, अगर मैं आपसे कल की बात पूछूं तो आप बता सकते हैं, पांच साल पहले की बात पूछूं तो आप तब भी जवाब दे सकते हैं, आपके पेरेंट्स से 15 साल पहले की बात पूछो तो जवाब दे सकते हैं, लेकिन मैं अगर 250 ईयर्स बिफोर हिस्ट्री की बात करूँ तो शायद आपके एंसेस्टर्स भी जवाब दे सकते हैं। इसका रीजन क्या है कि उनके पास ऐसे कुछ सोर्सेज नहीं थे जो बता पाए कि पहले क्या हुआ था। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज इम्पोर्टेंट हियर, सोर्सेज।
we want to know, if we want to study the 250 years before history, sources played a very important role. So directly I come to the point here, administration products records. The role of administration. Whose administration here? This is the administration of British. So उसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि जो administration था British का, वो क्या करता था? How it became very important or became a very important source for the study the history. First of all, Britishers जो थे, वो अपने administration के जितने official records थे उन सबको प्रिजर्व करने में बिलीव करते थे. क्यों करते थे? क्योंकि वो चाहते थे कि जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने जो भी हिस्ट्री लिखी, जो भी उनके बिलीफ थे, उनके फेथ थे, उन्होंने जो भी पॉलिसीज बनाए, उन सबको प्रिजर्व करना क्यों जरूरी है? ताकि नेक्स्ट जनरेशन आए, उन्हें पता चले कि वो ग्लोरियस पास्ट था, कि ब्रिटिशर्स ने इंडिया को कैसे कॉलोनाइज किया और इंडिया के ऊपर किस तरह से रूल किया. बस सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट ये तो था कि ग्लोरियस उसको बताना था अपनी अचीवमेंट्स को. इसके अलावा जो भी पॉलिसी डिसीजन थे उनको इसलिए प्रिजर्व करके रखते थे ताकि नेक्स्ट अगर जस्ट फॉर द कमिंग जनरेशन द सिचुएशन वुड बी सेम, दे कुड आल्सो टेक द सेम डिसीजन एंड अडॉप्टेड द सेम पॉलिसी. सो बिकॉज ऑफ दीज टू रीजन देयर ऑल ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स वर प्रिजर्व्ड. And it was that we can say it is very helpful for Indian historians and for us also that we could now read or we could understand the history before so many years. So first of all, the importance here that administration products records, the records which were written by the Britishers, by the administration, these official records of the Britishers, they preserve. What they preserve? They preserve whatever the decisions were taken that time, the plan, the investigation, the policy, you know, agreement, whatever the decision, whatever the these processes they followed, they, all these things they preserve. Like, and first of all, we can say also these were not only preserved, these were written up also. Written up like all these plans, policies, these were written up. And publicly here Indians were not included. Publicly means all the Britishers, all the administration were that time was there, they debated on these policies, programs, investigations and plans. So सबसे major जो उनका ये काम था कि लिखने का मकसद क्या था, उन सबको written up करने का मकसद क्या था, वो दो reason बताए मैंने आपको, plus उनको debate करना, उनका ज्यादा से ज्यादा discussion करना ताकि best से best जो है वो policy और program लेकर आए. For not welfare of the Indians, for welfare of themselves, उसके भले के लिए. Now, in this, अब now अपने दिमाग में जो एक क्वेश्चन आता है कि ये रिकॉर्ड्स वगैरह रखते कहाँ थे, कहाँ रखते, ये कोई रूम में रखते थे, कहीं छत्ते रखते थे, कहाँ रखते थे? ये सारे के सारे जैसा आज भी आप लोगों ने मोस्टली सभी बच्चों ने म्यूजियम देखा होगा ना. म्यूजियम में क्या होता है? म्यूजियम में हम जो पुराने सामान होते हैं या पुराने हमारी हिस्ट्री से जुड़े हुए जो एविडेंसेस होते हैं, इवेंट रिलेटेड एविडेंसेस होते हैं, जैसे कि हमने कहा कि कौन से वेपन्स वो यूज करते थे, है ना, किस तरह की उनकी लिविंग स्टाइल थी, ये सारा कुछ जो है म्यूजियम में प्रिजर्व रहता है. तो रोल ऑफ आर्काइव, आर्काइव मतलब क्या था? आर्काइव डिपार्टमेंट अपने बीकानेर में भी है, बहुत बड़ा आर्काइव डिपार्टमेंट है कहा जाए. और उस आर्काइव के अंदर होता है कि जो पुराने यानी केवल ब्रिटिशर्स के नहीं, एंशियंट टाइम, देन मुगल टाइम, उस समय जितने भी डॉक्यूमेंट्स या मुस्लिम लोग फरमान निकालते थे, है ना, वो सब के सब प्रिजर्व रखे गए आर्काइव में. अगर आपको कभी भी मौका मिले तो बीकानेर के आर्काइव डिपार्टमेंट में आप जाना, वहाँ अपने पेरेंट्स के साथ, और आप अगर जो भी डॉक्यूमेंट मांगना, जिस चीज से रिलेटेड पढ़ना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो वो आपको दिखाएंगे. तो कहने का मतलब है ये आर्काइव्स एंड म्यूजियम्स जो थे स्पेशली दीज वर सेट अप बाय द ब्रिटिशर्स टू प्रिजर्व देयर डॉक्यूमेंट्स. अब सबसे बड़ी बात है कि ये डॉक्यूमेंट्स जो लिखे जाते थे ना, वो बहुत ही सुंदर हैंड राइटिंग में लिखते थे. दैट वी कैन से कैलीग्राफी, है ना, कैलीग्राफी सभी बच्चे आप लोग जानते हैं, गुड हैंड राइटिंग में वो लिखते थे. तो उस समय जब तक ये कहा जाए कि प्रिंटिंग मशीन्स नहीं आती थी, तो वो कॉपी जो है उसकी कॉपीज निकालते थे, वो लिखा करते थे उसको देख देख के दूसरी कॉपी,
उसके बाद जैसे ही प्रिंट कल्चर आया, प्रिंटिंग मशीन का डेवलपमेंट हुआ, तो ये सारी कॉपीज का, ये सारा का सारा जो रिटन डॉक्यूमेंट था, रिटन पेपर्स थे, दीज वर कॉपीड, नंबर ऑफ कॉपीज वर देयर एंड इट डिस्ट्रीब्यूट अमंग ब्रिटिशर्स ऑल्सो फॉर डिबेट एंड डिस्कशन. सो दीज द म्यूजियम एंड आर्काइव दीज दे प्लेड अ वेरी सिग्निफिकेंट रोल. नॉट ओनली दिस, कि अगर देखो सबसे बड़ी बात है कि ये लोग क्या करते थे कि एडमिनिस्ट्रेशन पर्पज के लिए जितने भी प्रोविंसेस थे उनके जितने भी इंस्टीट्यूट थे वहां पर भी जो प्रोसेस चलता था, समझ लीजिए कि ना एक एडमिनिस्ट्रेशन या एक प्रोविंस ने जो डिसीजन दिया वो दूसरे तक उनको वो सेंड कर देते थे, और उसके बाद जो हेड जो होता था वहां पर उनके पास पूरा डॉक्यूमेंट. तो कहने का मतलब है कि इससे पता, इससे ये होता था कि इक्वल डिसीजन लाने की कोशिश करते थे ताकि उन लोगों में भी कंट्रोवर्सी ना. इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो एडमिनिस्ट्रेशन ने जो भी रिकॉर्ड बनाए है ना, वो सारे के सारे रिकॉर्ड क्या है, प्रिजर्व किए गए, और यही रिकॉर्ड जो है हमारे हिस्ट्री को लिखने और समझने के लिए हेल्प की. तो ये आपका इसका रोल रहा है ना, एडमिनिस्ट्रेशन प्रोडक्ट रिकॉर्ड का. दिस इज हेल्पफुल इन स्टडी ऑफ हिस्ट्री एंड रिटन नॉलेज. So that's why it is very important. Not only this, if we understand the Indian perspective, अगर हम भारतीय perspective के बारे में, अभी मैंने आपको थोड़ी देर बताया कि ancient और medieval और अभी जो आप पढ़ने जाएंगे पूरा का पूरा, वो सब हमने कैसे लिखा इतना पुराना. तो आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट में मैंने आर्काइव डिपार्टमेंट, आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट से जो जिसमें रिमेन्स है, कॉइन्स है, बिल्डिंग रिमेन्स है, इन सब चीजों को प्रिजर्व करके रखना. और आर्कियोलॉजिस्ट जो होते हैं ना, वो करते ही नहीं है कि वो उसकी डीप स्टडी करते हैं, वो पूरे उसमें एक्सपर्ट होते हैं, उन्होंने उसकी एजुकेशन ली हुई होती है, उनकी स्टडी करते हैं कि वो कितने साल पुराना है, कहाँ पर है उसके रिमेन्स, कहाँ मिले. तो पूरी हिस्ट्री जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन और सिंधु सभ्यता जो उसमें हजारों साल पहले हमारे की बात कर रहे हैं, वो कैसे पता चली. तो आर्कियोलॉजिकली जो इन सब चीजों का इन्वेस्टिगेशन हुआ, सर्वे हुआ, वो हेल्पफुल हुआ हिस्ट्री को पढ़ने के लिए. तो हमारा फर्स्ट टॉपिक यहाँ कंप्लीट होता है. सेकंड है सर्वे बिकम इम्पोर्टेंट. नाउ सर्वे, बच्चों सबसे पहले सर्वे का मतलब समझिए. सर्वे आपने देखा होगा टाइम टू टाइम बीकानेर या पूरी ऑल ओवर इंडिया के अंदर गवर्नमेंट सर्वे कराती है. सर्वे का आप समझ लीजिए लिटरेसी रेट पता करनी है, तो उसके अंदर लिटरेट पीपल का सर्वे किया जाता है. अब किसी एरिया के अंदर कितने पॉपुलेशन, हमने एक आके वोटर लिस्ट बनानी है, नई वोटर लिस्ट. जब इलेक्शन होता है ना बच्चों, तो वोटर लिस्ट में जिनकी एज 18 हो जाती है और अब उन सबको क्या एनरोल कर लिया जाता है, तो उसके लिए भी जो सर्वे होता है, आप देखिए घर में घर घर जाके ये लोग जो है सर्वे करते हैं, तो सर्वे उसका मतलब ये होता है. तो अब हम यहाँ पर सर्वे जो है, सर्वे ऑल्सो प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल ऑफ दिस रिटर्न ऑफ द हिस्ट्री एंड अंडरस्टैंड द हिस्ट्री. ब्रिटिशर्स ऐसा मानते थे कि सर्वे क्यों, ब्रिटिशर्स ने सर्वे स्टार्ट किया क्योंकि उन्हें लगा कि किसी भी कंट्री के, देखो इंडिया का पहले उन्होंने सबसे पहले आइडिया, उन्होंने इंडिया का सुना उन्होंने कि भारत क्या सोने की चिड़िया है, तो उन्हें पता चल गया यहाँ रिसोर्सेज बहुत है ना. तो उन्होंने एक प्लान लगाया, रिसोर्सेज का पता चला, प्लस यहाँ की डाइवर्सिटी का उनको पता चल गया. जब तक वो आए नहीं थे है ना, उससे पहले कितने सारे हमारे यूरोपियन कंट्रीज जैसे हमें डचीज है, फ्रांस, ये पोर्चुगीज पीपल, ये सब यहाँ पर आए. तो एक रास्ता उनको मिल गया ब्रिटिशर्स को. उस समय ब्रिटिशर्स का कॉलोनाइजेशन का रीजन ये था कि ब्रिटिशर्स, ब्रिटेन जो कि इंग्लैंड में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो चुका था, तो उस समय उनके पास बल्क ऑफ गुड्स प्रोड्यूस हो गए थे. अब उन्हें ऐसी कंट्री चाहिए थी जहां पर उनको न्यू मार्केट मिले है ना, न्यू रिसोर्सेज मिले उनको. तो इसके लिए उनको कंट्री चाहिए थी. कंट्री को क्या किया उन्होंने, जैसे हमने कहा साउथ अफ्रीका है, इंडिया है, उन्होंने उसी टाइम में बहुत सारी कंट्रीज को कॉलोनाइज किया. तो ब्रिटिशर्स जब इंडिया में आए है ना, उससे पहले उनको पूरा आइडिया लग चुका था कि इंडिया का क्या है, मतलब क्या रिसोर्सेज हैं, कैसी उसकी मतलब वहां पर रूलिंग प्रोसेस क्या है, डायनेस्टीज क्या है, डायवर्सिटी प्रॉब्लम क्या है, ऑल दे न्यू वेरी वेल. तो अब सबसे बड़ी बात है कि सर्वे बिकम इम्पोर्टेंट है ना. सर्वे तो ब्रिटिशर्स दे बिलीव बिफोर रूलिंग ओवर द एनी नेशन, सर्वे ऑफ द कंट्री वॉज वेरी एसेंशियल है ना. सर्वे समझने ना उस बात को, सर्वे जरूरी था. तो उन्होंने जैसे उन्होंने पूरी कंट्री का सर्वे किया है ना, और वो ऐसा मानते थे कि कंट्री का सर्वे एसेंशियल था फॉर इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन. अगर अच्छे से प्रशासन करना है, अच्छे से वहां रूल करना है,
तो आपको उसकी माइनस की एक एक चीज का पता होना चाहिए, बारीकियों की समझ होनी चाहिए। इसलिए उन्होंने सर्वे स्टार्ट किया। सर्वे ऑन व्हाट बेसिस? सर्वे उन्होंने विलेजेस का किया। उन्होंने विलेजेस में देखा कि कितनी लैंड जो है वो फार्मिंग के लिए है। अब फार्मिंग की लैंड जितनी ज्यादा होगी, रेवेन्यू सोर्सेज ज्यादा होंगे, तो उनके तरीका समझ में आ गया। आपने देखा ही होगा, इन दिस बुक यू विल डिस्कवर ऑल द फैक्ट्स ऑफ द ब्रिटिश रूल इन इंडिया, कि कैसे किया, क्या हुआ, क्या बेनिफिट हुए, सब समझ में आएगा आपको। तो विलेज के जो विलेजेस में रूरल एरियाज में जाने का मतलब यही था। वहां ये देखना वो चाहते थे कि कितने पीजेंट्स हैं, कितने फार्मिंग लैंड है, रेवेन्यू सोर्स क्या है, रेवेन्यू सोर्स क्या है। प्लस उन्होंने सिर्फ आपने मल्टीपल रेवेन्यू सोर्सेज किए, उन्होंने बहुत सारे सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस किए विलेजेस में टू इंक्रीज रेवेन्यू। और सर्वे का रीजन ये था। सेकेंड हम बात कर सकते हैं टॉपोग्राफी। टॉपोग्राफी मीन्स वी कैन से द टाइप ऑफ द लैंड ऑल्सो। यू नो दैट इंडिया टॉपोग्राफी लाइक देयर इज नॉर्थ, देयर इज माउंटेन, प्लेन्स, प्लैटूज, आइलैंड्स, डेजर्ट्स एंड ऑल दैट। तो टॉपोग्राफी रीजन का मतलब ये है कि विच रीजन वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर द ट्रेड ऑल्सो। मिनरल रिसोर्सेज कहाँ पर ज्यादा है, कहाँ पर जो है वो टॉपोग्राफी कहाँ से, जहाँ से ट्रेड इजीली हो, जहाँ से ट्रांसपोर्टेशन इजीली हो, इन सब चीजों को देखा जाए। तो आज भी आप देखो, वैसे देखा जाए ना कि जब ब्रिटिशर्स इंडिया में आए थे तो उन्होंने बेसिक आइडिया जो था हर चीज का हमें वो देकर गए थे। नो डाउट, एजुकेशन की बात कर लें, ट्रेड की बात कर लें, है ना, और रूल की बात कर लें, रूल्स की बात कर लें, सारी आइडिया हमको वहीं से मिला था। फिर उसके बाद हमने उसको अपने इंडिया के पर्सपेक्टिव में, उसके ग्राउंड पर उसको पहले टेस्ट किया कि हमारे यहाँ पर जो है क्या चीज सूटेबल है अकॉर्डिंग टू द डाइवर्स ग्रुप ऑफ पीपल। तो वो सारी चीजें, तो टॉपोग्राफी का भी यही रीजन था कि सॉइल है, फ्लोरा, फौना, ये सब चीजों का सर्वे किया कि कहाँ पर क्या चीज है और उससे ज्यादा से ज्यादा ये क्या कर सके अपना बेनिफिट। सबसे बड़ी बात और उन्होंने क्या की कि इंडिया में जब आए तो उन्होंने देखा कि यार डाइवर्सिटी बहुत है। डायवर्सिटी उन्होंने टॉपोग्राफी में देखी, डायवर्सिटी उन्होंने लोगों में देखी। अब लोगों में कैसे डायवर्सिटी देखी? सबसे पहले तो नंबर ऑफ पीपल दे काउंटेड इन डिफरेंट प्रोविंसेस, कि कहाँ पर कितने लोग ज्यादा हैं, कितने कम हैं, वो देखा। फिर रिलीजन बेस्ड देखा कि भारत में कितने रिलीजन को फॉलो करने वाले, कितने रिलीजन को फॉलो करना कितने लोग हैं, यानी यहाँ पर जो है बहुत सारे डिफरेंट रिलीजन थे ना। उसके बाद आप लोग इसमें पढ़ेंगे कि इसी वजह से काफी सारे चैलेंजेस फेस हुए और इसी वजह से पाकिस्तान अलग हुआ, नेशन अलग बना। तो रिलीजन बेस देखा, कास्ट बेस देखा, क्योंकि उस समय जब तक मुगल्स आए, देखो एंशियंट इंडिया की अगर हम बात करें तब तक तो भारत में ऐसी कास्ट सिस्टम वाली कोई बात नहीं थी। जब लेटर वैदिक पीरियड आया उस समय जो है वर्ण सिस्टम स्टार्ट हुआ। वर्ण सिस्टम इतना बेस ऑन ऑक्यूपेशन है ना, आप लोग कर चुके हो। फिर उसके बाद जब मुगल्स जब इंडिया में आए तब उन्होंने कास्ट डिस्क्रिमिनेशन जो हाई, तो ब्राह्मण्स जो थे लेटर वैदिक पीरियड के बाद धीरे धीरे क्या हुआ, ब्राह्मण्स क्लियर होती है, तो उन्होंने जो लो कास्ट पीपल था उनको सप्रेस करना स्टार्ट किया। धीरे धीरे कास्ट डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हुआ और जब मुगल आए तो उन्होंने बहुत ज्यादा किया और वुमेन की कंडीशन सबसे ज्यादा वर्स थी। इसके बाद हम बात देखते हैं जब ब्रिटिशर्स इंडिया में आए तब तक ये सारी सोशल लीगल इंडिया में सती प्रथा भी सब था। अभी आपको मैंने बताया कि लॉर्ड विलियम बैंटिंग के साथ मिलकर राजा रामनॉल रॉय ने सती प्रथा को जो है पूरी तरह से बैन कर दिया है ना। उसके बाद चाइल्ड मैरिज वाला था, विडो जो था वो बहुत ही बुरी कंडीशन में रहती थी, इसलिए जो है विडो री मैरिज स्टार्ट हुआ। तो कहने का मतलब है कि जो सारे सोशल इश्यूज थे उस समय जब ब्रिटिश था, सबसे बड़ी बात है कि कास्ट डिस्क्रिमिनेशन था, अनटचेबिलिटी वाला था। तो इन सब का सर्वे किया ब्रिटिशर्स ने और उनका पर्पज क्या था सर्वे का, इन सब सर्वे के थ्रू इंडिया का पूरा आइडिया लेना, उसके ऊपर कैसे रूल करना और ज्यादा से ज्यादा इंडियन की वेल्थ को, इंडिया के लोगों को टॉर्चर करके इंडिया की वेल्थ को अपने देश में ले जाना। तो ये सर्वे का पर्पज था जिसमें उन्होंने सारा, इसके अलावा बॉटनिकल, जूलॉजिकल सर्वे, ये सारे सर्वे किए। तो उसके पीछे रीजन आपको मैंने अभी समझाया कि क्या रीजन था। टोटली अगर हम ओवरऑल इन सब चीजों का मतलब समझे तो इन सब चीजों का मतलब यही आता है कि सर्वे करने का द मोस्ट इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ देयर सर्वे ऑल ओवर इंडिया टू जस्ट गेट द मोर बेनिफिट, मोर प्रॉफिट फॉर बेनिफिट। तो उसके लिए इन्होंने एक एक चीज का कोई भी ऐसा जिसको कहा जाए कोई एस्पेक्ट नहीं छोड़ा जिसका इन्होंने सर्वे नहीं किया और फिर उसका कंक्लूजन निकाला। उसके बाद ही उन्होंने जो है उसके ऊपर पॉलिसी बनाई कि हमें कैसे इंडिया पर डील करें। तो ये दो टॉपिक हुए, यानी सर्वे भी क्या हुआ। देखो अब सर्वे जो है बिकम इम्पोर्टेंट जिसके थ्रू भी हमने हिस्ट्री को जाना कि भारत की जो हिस्ट्री है
इंडिया की जो हिस्ट्री है उसमें सर्वे का क्या रोल रहा, क्योंकि वो भी प्रिजर्व किए गए, जो भी सर्वे आज हमें कैसे पता चला कि ब्रिटिशर्स ने इतना कुछ किया, है ना। तो ये सारा का सारा जो है डॉक्यूमेंट को प्रिजर्व रखा गया, क्योंकि सर्वे जो भी लिखा किया गया उसको भी रिटर्न अप हुआ, उसको भी लिखा गया, उसकी कॉपीज बनाई गई, ठीक है। और जो कंसर्निंग प्रोविंसेस थे वहां पर एंड किया गया। तो जो है आर्काइव डिपार्टमेंट, आप लोग ने भी अगर अपने यहाँ पर कोर्ट है, कोर्ट में भी म्यूजियम है, प्लस म्यूजियम अलग भी है, वहां पर अगर आपने देखा होगा कि बहुत बड़े बड़े कई डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि यहाँ के बीकानेर के राजा महाराजों के सिग्नेचर किए गए, तो उन सबको प्रिजर्व रखा जाता है फॉर जस्ट टू गिव द नॉलेज टू कमिंग जनरेशन ऑल्सो, तो हमारे लिए नॉलेज के लिए, है ना। और उस समय क्या था कि इंडियंस को तो आफ्टर इंडिपेंडेंस इंडिया को अपना संविधान बनाना था, तो ये सारी चीजें उनकी बहुत मुश्किल गई। अब लास्ट टॉपिक जो हमने करने वाले हैं हिस्ट्री के अंदर कि हाउ दीज रिसोर्सेज आर वेरी हेल्पफुल फॉर राइटिंग द हिस्ट्री टू अंडरस्टैंड द हिस्ट्री, बट ऑफिशियल रिकॉर्ड डू नॉट हेल्प। अब ये क्वेश्चन आ रहा है हमारे सामने, ये जितने भी रिकॉर्ड सर्वे वगैरह जो प्रिजर्व करते गए थे इसमें क्या मीनिंग था। देखो सबसे बड़ी बात है कि हिस्ट्री जो है उसको समझना और लिखना ये बहुत आसान नहीं होता, इसके लिए आप क्योंकि देखिए आप देखिए अगर हिस्ट्री को किसी बुक में लिखा जा रहा है, हिस्ट्री को अगर हमें कह जाए आजकल आप क्या कर रहे हैं, हिस्ट्री को बुक में पढ़ रहे हैं, है ना। और अब आप ये बताइए कि उन सारी चीजों को जो भी इसके अंदर इंक्लूड की जा रही है पूरे फैक्ट्स होने चाहिए, यानी कोई आपको लमसम आइडिया नहीं होगा कि ऐसा होगा या हो सकता है, ऐसे हिस्ट्री नहीं लिखी जाती। हिस्ट्री को लिखने के लिए पूरा जिसको कह रहे हैं कि डेफिनेट आइडिया डेफिनेट फैक्ट चाहिए, तभी वो जो है लिखी जाती है, तभी वो कैलकुलेट होती है। अब बात यह आती है कि क्या हिस्ट्री जो है केवल जो एडमिनिस्ट्रेशन प्रोडक्ट रिकॉर्ड और सर्वे जो ब्रिटिशर्स के थे उस बिहाफ से या उसके हेल्प से केवल हिस्ट्री लिखी हो, नहीं। ऐसा नहीं हो सकता कि 100% इन्होंने सब चीजों को प्रिजर्व किया हो, सब चीजों को इन्होंने डॉक्यूमेंट्स को जो है रखा हो, ऐसी कई चीजें मिसिंग हुई होगी जो इसमें नहीं थी। दैट्स व्हाई द हेडिंग ऑफ दिस टॉपिक इज व्हाट ऑफिशियल रिकॉर्ड्स डू नॉट टेल, कि ऑफिशियल रिकॉर्ड क्या नहीं बताते थे। हमें मालूम है कि ये जो जितने भी ऑफिशियल रिकॉर्ड्स लिखे गए इट वॉज रिटन बाय ब्रिटिशर्स, तो Indians were, they were totally neglected that time. They did not, that time they were not allowed to participate in giving the idea of anything about their nation. So, इस वजह से जो सबसे बड़ी बात है जिसमें जो records रखे गए है ना, whatever the records were kept in museum and archives, it was totally the records of thoughts, ideas, interests, wishes, and all these the wishes and ideas, these were only the Britishers' ideas and wishes, thoughts, interests, and whatever they just wanted that time. Why these they preserve? Why these documents preserve for the posterity? Preserve posterity for the posterity. Here the meaning is given for future generation. Preserve posterity का मतलब क्या है? Future generation के लिए उन्होंने जो भी record रखे हैं, thoughts हैं, interests हैं, wishes हैं, ये सारे के सारे किसके थे? ये सारे के सारे ब्रिटिशर्स के आइडियाज थे। इसमें इंडियंस को कहीं भी इंक्लूड नहीं किया गया। अब आप ये दिखाइए कि बताइए कि ब्रिटिशर्स के अलावा वहां पर और भी लोग थे, बहुत सारे भारतीय थे, इंडियंस इतने सारे नंबर ऑफ इंडियंस बढ़ गया, उनकी सोच क्या चलती थी, उनका इंटरेस्ट किसमें था, वो कितने बिलीव करते थे, कि उनके क्या गोल्स थे, ये कैसे पता चलेगा। वो क्या हिस्ट्री केवल ब्रिटिशर्स के अकॉर्डिंग ही लिखी गई या इसके और भी एस्पेक्ट थे? बिल्कुल थे। इसका रीजन है कि जो इसीलिए हेडिंग है कि इंडियंस जो इसमें शामिल नहीं थे उनकी क्या सोच, उनका क्या इंटरेस्ट था, उनकी क्या विशेष थी, ये सब सारी चीजें हमें किससे पता चलेगी? अनदर रिसोर्सेज। नाउ व्हाट आर अनदर रिसोर्सेज, वो कौन से हैं रिसोर्सेज? जिन्होंने क्या लिखा, डायरीज लिखी है ना, डायरी अकाउंट। आपको बताया कि पिलग्रिमेज ट्रैवलर्स जो केम टू इंडिया, आपने फायम के बारे में पढ़ा होगा है ना, और वन सांसिंग के बारे में पढ़ा होगा जो कि इंडिया में आए, यहाँ से उन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी
के बारे में, जितना पीरियड के बारे में इतना कुछ बताया, तो जो रिमेनिंग जो आइडियाज हैं, थॉट्स हैं, इंटरेस्ट हैं इंडियंस के, वो सब हम लोग दैट इज द अनदर रिसोर्सेज आर डायरी, अकाउंट, पिलग्रिमेज, ट्रैवलर्स, बुकलेट. So all these things, whatever they experienced that time, it was written in booklets also, and these booklets were circulated in the market. So इस तरह से लोगों को वो idea पता चले, है ना, जिसको कहा जाए very enlightened people, they wrote about that Indian history. उन्होंने भारत के बारे में क्या सोचते थे, क्या हुआ, ब्रिटिशर्स कैसे हमसे रूल कर रहे थे, चीजों की नॉलेज अनदर रिसोर्सेज से हमको पता चलती है. तभी तो हिस्ट्री के अंदर वो ऐसी चीजें जो हमें और आपको पता नहीं है, लेकिन हम जब बुक पढ़ते हैं तो इंडियंस ने कैसे स्ट्रगल किया, ब्रिटिशर्स ने क्या पॉलिसी अपनाई, ब्रिटिशर्स ने कैसे क्या, वो सब कैसे पता. भारतीयों ने भी अपने इतिहास को लिखा, है ना, जिसे हमें कहते हैं हेरोडोटस, जो हमारे फर्स्ट हिस्टोरिकल जो रहे जिसने इतिहास को लिखा, उनके फादर कहा जाता है उनको, उन्होंने भारत का इतिहास लिखा. तो कहने का मतलब है कि सारा का सारा जो है बहुत इम्पोर्टेंट था, और जो लोग रह गए थे, जो इंडियन की सोच या दूसरे लोग रह गए थे, उनको जो है उन खुद ने अपने न्यूज पेपर के थ्रू प्रिंट, जिसको कह सकते हैं आइडियाज ऑफ द रोल ऑफ प्रिंट कल्चर वॉज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज देयर आइडियाज, देयर इंडियंस सर्कुलेटेड इन द मार्केट. अनदर रिसोर्स है डायरी, अकाउंट, रिजन, बुकलेट कल्चर. प्रिंट कल्चर का रोल मैंने आपको बताया, प्रिंट कल्चर लेटर बिकॉज ऑफ द प्रिंटिंग मशीन वाज इन्वेंटेड, दैट्स द नंबर ऑफ कॉपीज वर सर्कुलेटेड इन द मार्केट एट अ वेरी चीप रेट. ज्यादा से ज्यादा कॉपी किताबें वगैरह हैं, और ज्यादा डायरी है, अकाउंट्स हैं, कविताएं हैं, ये स्टोरीज हैं, सबको लिखा जाने लगा और प्रिंट होने लगा, और ये मार्केट में सर्कुलेट हुआ. And the last topic of this idea about elders and peasants meeting. वो सबसे बड़ी बात है कि हम सब ने इनका आइडिया ले लिया कि ब्रिटिशर्स ने क्या लिखा, इंडियन क्या, लेकिन वो एक पार्ट, वो एक सेक्शन हमारी कंट्री का, इट इज नोन एज द ट्राइबल एंड पीजन, दोस वर वेरी इलिटरेट स्टिल, दे आर इलिटरेट, वो इतना नहीं जानते थे, वो अपने बारे में कैसे किसी को बताएं, दे वर टोटली वीकेंड से socially they were boycotted or we can say they were very separated from the mainstream of the society. So samaj ke liye unke bare mein kya, unke beliefs the, kya interest the, kya vishay the, kya chahte the, to ye kahin resources hame nahi mile. Yahi aapki sari book up keh rahi hai ki hame aise section ka, tribal ka, region ka, unka kya interest tha, hisab. जब आप नेक्स्ट लेसन पढ़ेंगे इस वाले हिस्ट्री के अंदर, कि सारे वो कैसी लाइफ जो है करते थे, आपको धीरे धीरे आपकी जो नेक्स्ट चैप्टर आएंगे वो भी हमें बताएंगे कि क्या था. तो कहने का मतलब है कि यूँ कहा जाए कि एक्चुअल रिसोर्सेज जो थे उनके ट्राइबल और पीजेंट्स की लाइफ के अवेलेबल नहीं थे, लेकिन धीरे धीरे जो रिफॉर्मर्स हुए, जैसे मैंने आपको बताऊँ गोविंद गुरु हुए रिफॉर्मर्स, उन्होंने जैसे कि ट्राइबल लोगों को मेन स्ट्रीम से जोड़ने के लिए बहुत कुछ किया, उन्होंने रिवोल्ट किया, तो धीरे धीरे इन सब चीजों के बारे में हमें पता चला, ट्राइबल रिवोल्ट भी हुए, पीजेंट रिवोल्ट भी हुए अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, ब्रिटिशर्स जो उनसे मार करते थे बताने के लिए, लेकिन एक्चुअल में हम अगर कहें रिसोर्सेज नहीं थे इनके बारे में जानने के, लेकिन धीरे धीरे जो है द कोर्स ऑफ टाइम सब्सिक्वेंटली वी केम टू नो अबाउट द लाइफ एंड द इंटरेस्ट फीचर्स ऑफ दिस सेक्शन ऑफ द पीपल. आज ही आपका पूरा कंप्लीट टैकल हो गया है, सारे हमने इसमें पॉइंट डिस्कस कर लिए हैं कि हिस्ट्री क्या है, कैसे है और कहाँ है हिस्ट्री. तो हमारा हम ये कहें कि जो आप मॉडर्न हिस्ट्री आप पढ़ेंगे, पूरा ब्रिटिशर्स के बारे में पढ़ेंगे आप, इसके अंदर ब्रिटिशर्स कैसे आए, कंट्री साइड में उन्होंने कैसे रूल किया, सारा का सारा आपका बहुत इंटरेस्टिंग है आपके, क्योंकि अभी भी हम काफी सारी ऐसी चीजें देखते हैं टीवी में, डॉक्यूमेंट्री सबके बारे में, तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ आएगा. अब ये पूरा कंप्लीट चैप्टर हो गया, अगर आप इसके रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं. हाँ जी, हेलो मैम. गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग मैम.
गुड मॉर्निंग मैम, बोर्ड पूरी तरह ब्लर आ रहा है बेटा। बोर्ड पे सिर्फ वही मैंने टॉपिक्स लिखे हैं जो मैंने एक्सप्लेन करे हैं। फॉर माय कन्वीनियंस आई रॉट ऑल द टॉपिक्स हियर, है ना। आपको बोर्ड पे नोट डाउन कुछ नहीं करना, आपके पास टेक्स्ट बुक है, आपके पास सब कुछ है, ये सारे पॉइंट्स जो है मैंने आपको करे हैं, वही आपको नोट डाउन नहीं करना है, ठीक है। ओके मैम, ओके। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग दुष्यंत। मैम मैम बोर्ड मैम कभी मैम जूम इन होता है, मैम जूम आउट होता है, मैम जैसे आप पे फोकस होने लगता है ना तो मैम पूरा बोर्ड ब्लर हो जाता है मैम, है ना। एक्चुअली ना आज तो मैं आपको भी आशीष ने भी यही पूछा मुझसे, आपको मैं बताऊँ बोर्ड से, हालांकि मैं अब नेक्स्ट अगर आपको बोर्ड से कुछ भी नोट डाउन करना होगा ना तो मैं आपको नहीं दिखूंगी, बोर्ड अच्छे से दिखेगा आपको, लेकिन आप जो ये टॉपिक थे ना बोर्ड पे तो वो सारे सारे मैंने आपके बोर्ड में डिस्कस किए हैं, आपको नोट डाउन नहीं करना, बिकॉज ऑल दीज टॉपिक्स एंड हेडिंग्स आर इन योर टेक्स्ट बुक, है ना, सब कुछ आपके। ये सिर्फ मैंने क्या पढ़ाना है आपको नोट डाउन करें ना जो मैंने आपसे डिस्कस कर, any other question, any query related to this chapter, ab aap is chapter ko wapas se ek bar yes chapter, what is your question? ओके तो बच्चों ये आज हमने कंप्लीट चैप्टर कर लिया है, इसके क्वेश्चन आंसर्स आपके पास पहुंच गए हैं, नोट्स भी पहुंच गए हैं, हमने थॉरली जो है चैप्टर को बहुत अच्छी तरह समझा। अब आपकी ड्यूटी ये बनती है कि आप इस चैप्टर को रीरीड करें, आपके पास टेक्स्ट बुक अवेलेबल होगी, और नहीं है तो अब आप परचेज कर लें बुक को, आपको पता भी है आपके एग्जाम भी है ना, तो अब आप इसको दोबारा रिवीज करें और फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो नेक्स्ट क्लास में पूछ सकते हैं। ओके, हैव अ नाइस।